फिलहाल शो नहीं हो रही। अच्छा
Good morning to all of you. So please have some patience. We are waiting for more participants to join the session. Thank you. So I request all the participants to mute their mic, please.
Good morning to all of you. Just wait for a few minutes. We will going to start the session very soon. Good morning to all of you. I, Khushwant Verdi, serving as an assistant professor in CSE department at Golden College of Engineering and Technology, Gurdaspur. I, on the behalf of worthy management of Golden Group of Institute, Dr. Mohit Mahajan, Chairman Golden Group of Institutes, Engineer Raghav Mahajan, Managing Director of Golden Group of Institutes, and both the worthy principals, welcome our spokesperson, Engineer Nitin Mahajan sir, and all the participants in the today's webinar entitled as CMET Manufacturing. I heartily welcome our spokesperson, Engineer Nitish Mahajan sir, all the faculty members, and my dear students. So now I would like to request our today's speakerperson, Engineer Nitin Mahajan sir, Territory Technical Service Manager at Ultratech Cement Limited, to share his valuable words with us. Thank you. Over to you, sir. Thank you, ma'am. And I'm very thank you so much for inviting me to our today lecture. Today, as you know, I am Nitish Mahajan. I am working as a Territory Technical Services Manager in Ultratech Cement Limited from last three and a half years. My total experience is 7 years. And my qualification is I have done my MTech in Structural Engineering from Kurukshetra University. Now, today our topic is cement manufacturing. I am presenting you a presentation on cement manufacturing. कि cement क्या है और cement कैसे बनता है. तो we are preferring language Hindi and English both, ताकि सबको easy रहे समझना भी. और अगर कोई question होगा आपका, किसी भी student का अगर if any query any question, तो हम last में वो question आपका लेंगे और जो भी query होगी उसको resolve करें. My screen is visible to all. Yes, sir. Your screen is visible. Oh, thank you. Now, as we discussed, today presentation is on cement. Cement, what is cement and cement बनता कैसे? Cement manufacturing कैसे होती है और कैसे market में ये जो है use होता है? इस बारे में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे कि क्या सीमेंट की प्रॉपर्टीज हैं एंड सीमेंट की बेस जो है वो कि कौन सा बेस टाइप ऑफ प्रोडक्ट वी कैन यूज. फर्स्ट ऑफ ऑल एज यू नो कि वी आर फ्रॉम आदित्य बिरला ग्रुप. टुडे आई एम फ्रॉम आदित्य बिरला ग्रुप एबीसी ग्रुप और सब इज अल्ट्राटेक सीमेंट. अपना ग्रुप की अगर मैं बात करूं कि हम जिस ग्रुप से हम डील कर रहे हैं वो ग्रुप क्या है, आदित्य बिरला ग्रुप 48.3 बिलियन कॉर्पोरेशन ग्रुप. ये पूरा ग्रुप है, इसके अंदर नंबर ऑफ मल्टीपल कंपनीज है जस्ट लाइक अल्ट्राटेक सीमेंट. आदित्य बिरला की एक के सब कंपनी है कि अल्ट्राटेक सीमेंट, बिरला वॉल केयर, सब चीजें. और ये एबीसी ग्रुप जो है
first number in rolling aluminium in the world. वर्ल्ड में अल्मीनियम की जो मैन्युफैक्चरिंग है उसमें अपना आदित्य बिरला ग्रुप जो है वो नंबर वन कंपनी है, और उस कंपनी का नाम है हिंडाल्को। अगर हिंडाल्को के बारे में आप स्टडी करोगे, इट्स अ पार्ट ऑफ आदित्य बिरला ग्रुप एंड नंबर वन इन वर्ल्ड। नेक्स्ट, नंबर वन इन विस्कस स्टेपल फाइबर, नंबर वन इन कार्बन ब्लैक। कार्बन ब्लैक नंबर वन मतलब कार्बन ब्लैक, व्हाट इज कार्बन ब्लैक? जो रॉ मटेरियल चाहिए होता है टायर्स बनने के लिए, चाहे वो उसके बाद उस पर टैग लगता है कंपनी का MRF या सीएट या अपोलो या एक्स्ट्रा कोई भी नाम जो टायर का, लेकिन उनको बनने के लिए जो टायर को रॉ मटेरियल चाहिए वो रॉ मटेरियल अपना ABC ग्रुप जो है मैक्सिमम पूरे वर्ल्ड की बात करें तो जो अल्ट्राटेक सीमेंट है वो नंबर वन इन पैन इंडिया इन सीमेंट मैन्युफैक्चरिंग एंड सीमेंट क्वालिटी इन ऑल पैरामीटर्स, एंड नंबर थ्री इन इंसुलेटर्स। इंसुलेटर इज फॉर इलेक्ट्रिसिटी पर्पस, तो उसमें भी नंबर थ्री पे अपनी कंपनी जो है वो सर्वाइव कर। और नंबर वन फैशन एंड लाइफस्टाइल प्लेयर ग्रे सीमेंट। सीमेंट अगर सीमेंट की बात करूं तो मैंने आपको ऑलरेडी जैसे बताया कि ग्रे सीमेंट नंबर वन में, ग्रे सीमेंट में है, व्हाइट सीमेंट में, और RMC रेडी मिक्स कंक्रीट जो बना बनाया कंक्रीट होता है, वी कैन यूज फॉर पोरिंग और पोरिंग द स्लैब जहां एनी पर्पस जो बना बनाया कंक्रीट जो ट्रांसिट मिक्सर के थ्रू प्लेस होता है। लीडिंग मोबाइल टेलीफोन कंपनी, ये जो है सब कंपनीज हैं। जैसे अगर मैं ग्रे सीमेंट की बात करूँ तो अल्ट्राटेक, फैशन की बात करूँ तो पेंटालूंस, प्लेनेट फैशन, वैन हुसन, ये सब ब्रांड जो है आगे मल्टीपल है। ठीक है, अगर ग्लोबल प्रेजेंस में की बात करूं तो अब अपनी कंपनी 36 कंट्रीज में प्रेजेंट है इन वर्ल्ड में, और अपनी कंपनी में 120,000 एम्प्लॉयज फ्रॉम 42 नेशनलिटीज, मतलब 42 देशों के जो है एम्प्लॉयज जो है काम करते हैं। और अगर अल्ट्राटेक सीमेंट की नाउ वी हैव स्टार्टिंग फ्रॉम सीमेंट, ये लास्ट जो था ये कंपनी की इंट्रो थी, नाउ वी आर डिस्कसिंग अबाउट सीमेंट एंड अल्ट्राटेक सीमेंट। व्हाट इज अल्ट्राटेक सीमेंट एंड व्हाई वी आर स्टैंडिंग इन नंबर वन पोजीशन? अल्ट्राटेक सीमेंट नंबर वन पे क्यों है कि लार्जेस्ट मैन्युफैक्चर, मतलब कोई ऐसी इंडिया की कंपनी नहीं है अगर जो दूसरे नंबर पे, तीसरे नंबर पे, चौथे नंबर पे, अगर वो तीन कंपनियां एक कंपनी भी बन जाती है तब भी इतनी प्रोडक्शन नहीं कर सकती जितनी अकेली अल्ट्राटेक सीमेंट कंपनी प्रोडक्शन करती है अपने कैपेसिटी जो है। और एक लौती कंपनी है अपने पैन इंडिया में चाइना के बाद पूरे इसमें कि जो 100+ मिलियन टन की पर एनम की कैपेसिटी रखती है, वो सिर्फ चाइना के बाद अल्ट्रा इंडिया में ही वो कंपनी है, वो अल्ट्राटेक सीमेंट है। तो ये अपनी टोटल कैपेसिटी है 117.35 मिलियन टन अभी तक। हमारे पास 23 इंटीग्रेटेड प्लांट्स हैं, 1 क्लिंकराइजेशन यूनिट है और 27 ग्राइंडिंग यूनिट्स है, और 100+ जो है RMC प्लांट है। RMC प्लांट्स मतलब रेडी मिक्स कंक्रीट प्लांट्स। नाउ कंपनी का मिशन, अल्ट्राटेक सीमेंट का मिशन और विजन क्या है? हर इंसान का, एवरीवन शुड हैव अ मिशन एंड विजन कि मुझे लाइफ में करना क्या है और मुझे लाइफ में उसको अचीव कैसे करना है। तो हर कंपनी का भी वही प्रोसीजर होता है कि कंपनी की सोच क्या है और उस सोच को अचीव कैसे करेंगे। तो विजन है टू बी द लीडर इन बिल्डिंग सॉल्यूशंस, वी आर डीलिंग इन बिल्डिंग प्रोडक्ट्स। तो कंपनी का विजन है कि हम बिल्डिंग सॉल्यूशन, बिल्डिंग बनाने के लिए फाउंडेशन से लेकर कोई भी चीज की, कोई भी कंप्लेन है, कोई भी क्वेरी है, उस चीज का सोल्यूशन जो है वो हम प्रोवाइड कर सके। और मिशन है कि टू डिलीवर सुपीरियर वैल्यू टू स्टेक होल्डर्स ऑन द 4 पिलर्स ऑफ सस्टेनेबिलिटी, इनोवेशन, कस्टमर सेंट्रिसिटी एंड टीम एम्पावरमेंट। सस्टेनेबिलिटी, अगर कोई भी हम बिजनेस कर रहे हैं या कोई भी हमारे रेपो है तो उसको सस्टेन करना। कस्टमर सेंट्रिसिटी की कस्टमर को रिटेन करना बिफोर प्रोडक्ट उसको बेस सेल किए हुए और सेल करने के बाद भी कि वो कस्टमर हमारा रिटेन रहे, उसको बाय थ्रू सर्विसेज, थ्रू अपने जो बेनिफिट्स हैं वो बता के कि क्या इसमें सीमेंट में बेनिफिट्स हैं। इनोवेशन, न्यू इनोवेशन जस्ट लाइक ए डिजिटल पैरामीटर्स
कि हम आज डिजिटल वे में कनेक्ट हो रहे हैं, जहाँ ये चीज कर रहे हैं, तो ये चीज होती है इनोवेशन। टीम एम्पावरमेंट, जस्ट लाइक कि अगर मैं कंपनी की टीम हूँ, अगर मैंने प्लान किया है कि मैंने वेबिनार करना है या कुछ करना है, तो मेरे को ये नहीं है कि मैं किसी से परमिशन लूँ या कुछ है, वी कैन टेक ए डिसीजन ऑन सेल्फ। नाउ सीमेंट, मेन टॉपिक टूडेज मेन टॉपिक इज सीमेंट, सीमेंट मैन्युफैक्चरिंग। फर्स्ट ऑफ ऑल सीमेंट की इंट्रोडक्शन, सीमेंट ऐसे आप जानते ही होंगे कि सीमेंट जो है पानी के बाद एक ऐसा प्रोडक्ट है जो इंडिया में, दुनिया में, वर्ल्ड में सेकंड मोस्ट यूजफुल प्रोडक्ट जो है पानी के बाद जो है वो सीमेंट है यूज होते हैं। और सबको पता कि 1824 में जोसेफ एस्पिडिन थे, जो इंग्लिश बुक लिए थे, उन्होंने ये चीज़ की इन्वेंशन की थी कि ये सीमेंट जो है वो प्रोडक्ट पोर्टलैंड सीमेंट की जो है उन्होंने इन्वेंशन की थी, ठीक है। उसके बाद जो मेन चीज़ है कि जब सीमेंट की सीमेंट हमने वो किया था, जब इन्वेंट हुआ था, तो इसकी इन्वेंशन के बाद जो वो थी स्ट्रेंथ थी फर्स्ट टाइम वो 10 MPa थी, 10 MPa, 10 N/mm², बट आज के टाइम की बात करूँ टूडे सिनेरियो स्ट्रेंथ शुड बी इंक्रीज बाय 100 MPa, मतलब कि 10, जिस कोई चीज की स्ट्रेंथ अगर 10 N/mm² है और आज के टाइम पे हमें 100 N/mm² तक की स्ट्रेंथ का कंक्रीट मिल रहा है थ्रू सीमेंट के थ्रू। तो आप ये चीज की उस पे वो कैसे हुआ कि हर डे टू डे उस पे और स्टडी होके कि हाउ टू इंक्रीज द प्रॉपर्टीज, हाउ टू इंक्रीज द स्ट्रेंथ ऑफ सीमेंट, कि कैसे हम स्ट्रेंथ को और इंक्रीज कर सकते हैं, उस पे स्टडी करके आज ये यहाँ तक पहुंचे हुए। तो व्हाट इज सीमेंट, कि अगर मैं बात करूँ कि सीमेंट क्या होता है, सीमेंट जो है कि जस्ट लाइक अगर मैं आपको बताऊँ कि जस्ट लाइक ए ग्लू, कि अगर किसी चीज को बाइंड अप करके रखना है, जैसे हम क्या करते हैं कि अगर किसी चीज को जोड़ना है तो हमें क्या चाहिए होता है, गम, ठीक है, गुम, तो उसको जोड़ेंगे तो वो दो तीन चीजों को जोड़ती है। तो जस्ट लाइक ए सीमेंट की प्रॉपर्टी है कि बाइंडिंग मटेरियल, जो सीमेंट के साथ कंक्रीट बनने के लिए मटेरियल लगते हैं, जैसे एग्रीगेट्स, सैंड, ठीक है, ये सब चीजों को आपस में स्टील को बाइंड करके रखना, वो काम जो है वो सीमेंट का होता है। तो जस्ट लाइक ए सीमेंट ये है मटेरियल विद एडहेसिव एंड कोहेसिव प्रॉपर्टीज, की जिसमें एडहेसिव भी और कोहेसिव प्रॉपर्टीज हों और वो किसी चीज को यूनाइट करके और बाइंड करके रखे, दैट इज कॉल्ड सीमेंट। नेक्स्ट आ गया पोर्टलैंड सीमेंट। पोर्टलैंड सीमेंट क्या है, ये आगे पोर्टलैंड सीमेंट जो है जो अपना नॉर्मल जिसको हम बोल सकते हैं पीपीसी सीमेंट भी, तो पोर्टलैंड सीमेंट होता है क्या है कि जब कैल्शियस प्रॉपर्टीज, आर्जिलेसियस, ठीक है, जब सिलिका, आयरन ऑक्साइड ये सब चीजें जब क्या बोलते हैं मिक्स होती हैं, जब एक क्लिंकर के थ्रू ये प्रोसेस जब मिक्स होता है, देन एक जो है फाइनल प्रोडक्ट जो निकलता है दैट इज कॉल्ड सीमेंट एंड पोर्टलैंड सीमेंट, ठीक है, जो जिनमें ये प्रॉपर्टीज होती हैं वो ये चीज पोर्टलैंड सीमेंट होता है। देन इस सीमेंट को बनने के लिए जो मैं रॉ मटेरियल्स की यूज बताया हूँ कि सबसे पहले कैल्शियस कंपोनेंट्स क्या होती हैं, कौन से होते हैं, हाउ वी कैन आइडेंटिफाई कि रॉ मटेरियल्स इसमें क्या है क्या नहीं है, तो दैट इज कैल्शियस कंपोनेंट्स होता है लाइमस्टोन, ठीक है, लाइमस्टोन जो है रॉक्स, हम हाउ टू फाइनलाइज कि दिस रॉक इज बेस्ट फॉर सीमेंट क्लिंकर, किसी मतलब उस चीज के लिए कि कैसे हम फाइंड करें कि कौन सी रॉक बेस्ट होगी, ऐसे तो कोई भी रॉक को काट के हम क्या बोलते क्रश करके सीमेंट को बना सकते हैं, बट वो कैसे आइडेंटिफाई करना कि उस रॉक को जिसमें 75% से ज्यादा कैल्शियम कार्बोनेट जो है उसमें प्रेजेंट हो, दैट इज बेस्ट फॉर द कैल्शियस कंपोनेंट्स लाइमस्टोन, उसी को हम कंसीडर करेंगे कि ये हमारी सीमेंट की प्रॉपर्टीज को मैच कर सकती है रॉक, तो इससे ही यही हम क्रश करके उसको सीमेंट बना सकते हैं। तो इन द सेम वे आर्गिलेशियस मटेरियल्स, आर्गिलेशियस मटेरियल्स क्या है कि जो सिलिका, जो सिलिका है, सिलिका, अल्मीनियम, अल्मीना, ये सब जो प्रॉपर्टीज हैं, ये प्रॉपर्टीज जो हैं जब उनके सीमेंट के क्लिंकर के साथ मिक्स होती हैं देन क्रश होता है, तो दैट इज कॉल्ड आर्जिलेशियस मटेरियल्स, ये मटेरियल जो है वो आर्जिलेशियस मटेरियल है, ठीक है। मोस्ट कॉमनली यूज्ड आर्जिलेशियस मटेरियल्स क्ले, शेल, मार्बल क्ले,
ठीक है, ये सारे जो है क्ले, क्या मिट्टी मतलब जो होती है वो क्ले शेल, ये सब चीजें जो है आर्जिनेसियस मटेरियल में आती हैं। देन करेक्टिव मटेरियल्स, करेक्टिव मटेरियल्स मींस मटेरियल्स विद हाई कंसंट्रेशन ऑफ दोज एलिमेंट्स आर एडेड इन करेक्टिव एलिमेंट्स, मतलब कि करेक्शन कि हाउ टू यूज, कि कितना मटेरियल यूज करना है, कितना इसमें हाई ग्रेड लाइमस्टोन डालना है, कितना लैंड सैंडस्टोन डालना है, ये सब चीजें आगे डिटेल में आपको आएंगी। जस्ट ये ओवरव्यू है कि रॉ मटेरियल्स कौन कौन से यूज हो रहे हैं। देन एडिटिव्स, एडिटिव्स क्या होती है कि जो उसकी प्रॉपर्टीज को, सीमेंट की प्रॉपर्टीज को, कंक्रीट की प्रॉपर्टीज को इम्प्रूव करें ड्यू टू, जैसे फ्लाई ऐश हम यूज करते हैं ताकि उसकी प्रॉपर्टीज को इंक्रीज हो, लेकिन जो है इकोनॉमिकली भी देखा जाएगा और उस चीज को कि हमारी स्ट्रेंथ में भी कोई फर्क ना पड़े, तो उस चीज को हम एडिटिव्स बोल सकते हैं कि ये चीज हम इसमें एडिटिव यूज कर सकते हैं। देन फ्यूल्स, फ्यूल क्या यूज होता है, कोल, कि बर्निंग प्रोसेस के लिए कोल यूज होगा तो वो फ्यूल हमें भी अवेलेबल होना चाहिए। ये हमारे कुछ जो है रॉ मटेरियल्स थे जो हमें सीमेंट बनाने के लिए चाहिए होते हैं। देन उसके बाद सीमेंट की मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट होती है। अब मैन्युफैक्चरिंग ऑफ सीमेंट क्या है कि इसके दो प्रोसेस है, फर्स्ट ऑफ ऑल इज वेट प्रोसेस, ड्राई प्रोसेस, राइट। तो इसमें सबसे पहले क्या है कि जब हम रॉ मटेरियल हमारे पास आ गया, जैसे मैंने आपको डिस्कस किया कि जो हमें रॉ मटेरियल कौन कौन सा चाहिए, तो वो चीज जो है रॉ मटेरियल जब हमें मिल गया, उसके बाद हम इसका प्रोसेस क्या करेंगे, इसके प्राइमरी एंड सेकेंडरी क्रशिंग प्रोसेस होते हैं। सबसे पहले जो है अपने पास रॉक आई, रॉक को क्या करेंगे, पाउडर फॉर्म में क्रश करेंगे, क्रश करेंगे। देन क्रश करने के बाद जो है उसकी ग्राइंडिंग जो है, ग्राइंडिंग होगी, ग्राइंडिंग प्रेपरेशन होगी। अगर वो वेट है तो उसको ड्राई किया जाएगा थ्रू, क्या बोलते हैं, ओवन, थ्रू क्या बोलते, टेम्परेचर के थ्रू उसको वेट किया जाएगा, ड्राई किया जाएगा। देन उसके बाद जो है ड्राई मिक्सिंग, ब्लेंडिंग एंड स्लरी मिक्सिंग, ब्लेंडिंग, जब ये चीज हो जाएगी उसके बाद क्या होगा, प्री हीटर। प्री हीटर क्या होता है कि जब ये सारे प्रोडक्ट मिक्स हो गए तो हीटर, जस्ट लाइक ए हीटर, इसके चार स्टेप होते हैं हीटर के, कि ये एक स्टेप में जैसे एक बार हीट हुआ, ठीक है, अगर उसमें कुछ मॉइस्चर कंटेंट रह गया, देन सेकेंड टाइम हुआ, फोर टाइम्स ऐसे करके ये जो है हीट होता है ताकि इसमें मॉइस्चर का कंटेंट बिल्कुल ना रहे, इसलिए चार बार इसको प्री हीटर किया जाता है प्रोडक्ट सारी मिक्सिंग को, ताकि उसके बाद ये जो है इसका ड्राई टेम्परेचर, जो भी टेम्परेचर से ये सारा जो है मॉइस्चर कंटेंट वो ड्राई हो सके। देन उसके बाद रोटरी किलन, एक किलन होती है, इसमें रोटरी रोटेशन होती है, इसमें जब ये प्रोडक्ट डालते हैं तो इसमें क्या क्या होता है, प्रॉब्लम क्या आती है कि जब इसमें डालते हैं तो हमें ये रोटेट होता है, और रोटेट होने के बाद ये टेम्परेचर पे सेट किया होता है, ये 1 से 3 रेवोल्यूशन पर मिनट जो है वो रोटेट करता है, इसका डायमीटर 3 से 3.5 मीटर के करीब ये होता है सर्कुलर शेप में, आगे फोटो आएगा मैं आपको दिखाऊंगा कि होता कैसे है ये। तो उसके बाद ये है उस पे बिल्कुल हीट होने के बाद ये बिल्कुल छोटे छोटे देन उसके बाद कूलर में ठंडा किया जाता है, फिर जो है क्लिंकर की, जहाँ क्लिंकर हम स्टोर कर सकते हैं वहां हम स्टोरेज करते हैं इसके, देन फाइनली क्लिंकर जो है वो क्रश किया जाता है, और उसके बाद उसमें जिप्सम और फ्लाई ऐश ऐड करके वो क्रश करके बिल्कुल ड्राई पाउडर फॉर्म में जब बन जाता है, देन उसके बाद पैकिंग एंड डिस्पैच। दिस इज द प्रोसेस ऑफ मैन्युफैक्चरिंग ऑफ सीमेंट, कि सीमेंट कैसे बनता है। अब ये प्रोसेस मैं आपको थ्रू पिक्चर में आपको समझ आ रहा होगा कि जो मैंने बोला कि सबसे पहले आपके पास बाय थ्रू ट्रक के या थ्रू ट्रेन जैसे भी है वो आपके पास रॉ मटेरियल आया, ठीक है, रॉक जिसको हम बोलते हैं, जो हमने लाइमस्टोन एक लिया, उसके बाद उसकी क्लिंकराइजेशन हुई, क्रश किया गया लाइमस्टोन, लाइमस्टोन को क्रश करने के बाद उसको कहीं भी स्टोर किया गया जहाँ पे भी है, उसके बाद उसको वे फीडर में, वे फीडर के थ्रू उसको कन्वेयर बेल्ट के थ्रू आगे जहाँ हमें चाहिए वो वहां पे उसको पहुंचाया गया। देन उसके बाद जो है प्री हीटर, 4 स्टेज प्री हीटर, मैंने जो बताया प्रो 4 स्टेज प्री हीटर में हीट करके, क्रश करके उसको रोटरी किलर में डाला गया। रोटरी किलर में डालने के बाद तो वो छोटे छोटे जो है वो दाने से बन गए, जब उन दानों करते हैं और दानों को जब क्रश किया और उसमें फ्लाई ऐश था जिप्सम, उसकी प्रॉपर्टी को इंक्रीज करने के लिए हम मिक्स करके उसमें डालते हैं, तो वो जो है वो सीमेंट रेडी हो जाता है, और वो सीमेंट फिर पैकिंग के लिए और फिर देन डिस्पैच। तो
ये प्रोसेस पूरा जो है वो सीमेंट बनाने का प्रोसेस है। अब ये आ गया कि क्लिंकर, कि क्लिंकर जो है हम कैसे सीमेंट सेल जो मिक्स सेक्शन है, सीमेंट की जो मिल का सेक्शन है वो कैसे होता है। क्लिंकर आ गया फर्स्ट ऑफ ऑल, जब मैंने क्लिंकर तक पहुंचा तो क्लिंकर के बाद उसमें क्या ऐड किया, जिप्सम। जिप्सम ऐड करने के बाद उसमें जो है फ्लाई ऐश या उसकी प्रॉपर्टीज इंक्रीज करने के लिए वो डाला गया। देन उसके बाद वो रोलर मिल में रोल देन हम उसमें उसको डिस्पैच कर दिया। उसके बाद वो सीमेंट साइलो पे जाते हैं। सीमेंट साइलो क्या होते हैं, जहाँ पे हम सीमेंट को बनने के बाद एक जैसे स्टोर कर सकते हैं, जस्ट लाइक ए रिजर्वायर। जैसे पानी को स्टोर करने के लिए हम टैंक बनाते हैं, जैसे सीमेंट के लिए ये होते हैं, तो इसमें हम सीमेंट को स्टोर करते हैं। देन उसके बाद पैकिंग होती है, पैकिंग भी थ्रू सारी पैकिंग जो है मैकेनिकल है। पैकिंग होने के बाद ये डिस्पैच होता है मार्केट। देन उसके बाद आ गया माइनिंग ऑफ लाइमस्टोन, कि अब वही चीज सबसे पहले जो सबसे पहला प्रोडक्ट है वो लाइमस्टोन है। कि माइनिंग ऑफ लाइमस्टोन कि हम पाइप किस, जैसे मैंने आपको पीछे जस्ट ओवरव्यू दिया था कि हम माइनिंग कर लाइमस्टोन अपने को चाहिए, हम कैसे उसको डिसाइड करते हैं कि कौन सी हम रॉक को जो है अपने ये इस मटेरियल के लिए, कि हाँ इस रॉक का रॉ मटेरियल जो है वो सीमेंट के लिए बेस्ट होगा या नहीं होगा। तो वही प्रोसेस सेम है कि क्रिएशन ऑफ डिफरेंट बेंचेस की, बेंचेस जब जो रॉक्स होती है उनको हम क्या बोलते हैं आइडेंटिफाई करते हैं, टेस्ट होता है उनका कि इसके इसमें कितने परसेंट कैल्शियम पड़ा हुआ है, कैल्शियम कार्बोनेट पड़ा हुआ है, कितना लाइम है, तो उस हिसाब से हम उसको डिसाइड करते हैं। ड्रिलिंग करने के बाद कि ड्रिलिंग ऑफ ब्लास्ट होल्स, ठीक है, आधा मीटर से एक मीटर की, एक मीटर तक ये ब्लास्ट किया जाता है ताकि इसमें अंदर की प्रॉपर्टीज पूरा पता लगे। ब्लास्टिंग प्रोसेस से इसको कट किया जाता है रॉक्स को, देन उसके बाद इसको डिस्पैच किया जाता है फिर थ्रू प्लांट के ऊपर जहां जरूरत है। ये आपको पिक्चर में दिख रहा होगा कि जो चट्टान्स होती हैं फाइनल होता है कि ये लाइमस्टोन की चट्टान बेस्ट है, तो ऐसे कन्वेयर बेल्ट के थ्रू वो सारा प्रोसेस किया जाता है कि ताकि वो जहाँ ट्रक है जहाँ से डिस्पैच करना है, जो हमारा प्रोसेस है थ्रू जिसके थ्रू हमें बाय ट्रेन या बाय रोड जैसे अपने वो करना है, उसी हिसाब से सारा वहाँ पे सेटलमेंट करके ये सारी चीजें डिस्पैच की जाती है आफ्टर कटिंग द रॉक। Then impact crusher, सबसे पहले उसके बाद जो मैं आपको वर्बली चीज बता रहा था, अब पिक्चर में वही सेम चीज है कि कौन से apparatus हैं, कौन से instrument हैं जो हम crusher में crush कैसे use होता है और कैसे वो चीज दिखती है। तो ये crusher है, जब वो चट्टान आती है उसके बाद इसमें crush होती है, crush होने के बाद वो powder form में बनती है। उसके बाद जो है वहां से क्रशिंग के बाद क्या होता है कि आफ्टर क्रशिंग के बाद ये जो है कन्वेयर बेल्ट लगी हुई है, कन्वेयर बेल्ट के थ्रू वो स्टैकर जहां हमने बनाया कि यहां पे हमने स्टैक करना, वहां तक ये उसको मटेरियल जो हमने क्रश किया है लाइमस्टोन उसको वहां पे इकट्ठा करती है, वहां पे मटेरियल इकट्ठा करते रहते हैं ताकि वहां से फिर नेक्स्ट प्रोसेस आगे चले। उसके बाद आ गया नेक्स्ट बी फेडर। बी फेडर क्या है, क्रस्ट फॉर्म में, मतलब कि जहाँ पे हमने रॉ मटेरियल को होपर में डालना है उसके लिए जो वहां से वहां तक पहुंचाने के लिए जो अपरेटस यूज होता है दैट इज कॉल्ड वे फेडर। तो वो उसमें सिमिलरली सेम वे है कि कन्वेयर बेल्ट के थ्रू होगा, जब उसमें मटेरियल वो वहां से उठाएगा और वो होपर में डालता जाएगा, होपर आगे नेक्स्ट प्रोसेस जो होगा उसको फॉलो करेगा। देन आ गया रॉ मिल, जो मैंने आपको बताया कि उसके बाद क्या होगा कि रॉ मिल होती है जिसे हम बोलते हैं किलन टाइप, राइट। ये अपनी जो है इसमें क्रश होता जाता है, इसमें राम टेल जाता है, देन इसके बाद और पाउडर फॉर्म में वो जो है बनेगा, ठीक है, और ग्राइंडिंग इनटू पाउडर फॉर्म, कि जब इसमें जो है पाउडर फॉर्म में जब हमने क्रश किया वो छोटे छोटे स्टोन्स में क्रश होगी चट्टान, देन उसके बाद उसको चट्टान को पाउडर फॉर्म में क्रश किया, ठीक है। उसके बाद आ गया जब ये क्रश होने के बाद रॉ मिल सॉइल, कि जहाँ पे हम रॉ मटेरियल इकट्ठा करते हैं, इकट्ठा करने वाला जो है साइलो, जो आपको पिक्चर में दिख रहा है राइट साइड पे राउंड सा, दैट इज कॉल्ड साइलो, कि इसके अंदर जो रॉ मटेरियल इकट्ठा होता जाएगा जो हम क्रश करते जाएंगे। देन उसके बाद ये आ गया स्टैकर फॉर कोल, सेम वे कि जो कोल को भी स्टैक करेंगे, कोल जब बर्निंग प्रोसेस है तो ऑब्वियसली उसके लिए कोल चाहिए, तो कोल का भी स्टैकिंग जो है प्लांट पे इस वे में होती है और देन उसके बाद वो यूज होती है। दिस इज कॉल्ड प्री हीटर 4 to 6 days preheater from the top air pressure. ये क्या होता है कि टॉप एयर प्रेशर से जब एक बार हीट
उसके बाद सेकंड स्टेप पे पहुंचता है, दोबारा हीट होता है, थर्ड प्रोसेस पे, फोर्थ प्रोसेस पे, ताकि मॉइस्चर कंटेंट जो है वो बिल्कुल भी इसमें ना रहे। रोटरी किलन, रोटरी किलन इज जनरली 50 to 60 meter लॉन्ग, मतलब 50 to 60 meter ये लंबी होती है। उसका डायमीटर जैसे मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि 3 to 3.5 meter डायमीटर ट्यूब होती है इसमें, बिल्कुल राउंड शेप में, राउंड शेप में डायमीटर ट्यूब होती है। और ये उसको क्या करता है कि पाउडर फॉर्म में, किलन में डार्क पाउडर फॉर्म में मिक्स जो होता है उसको बिल्कुल पाउडर फॉर्म में कन्वर्ट कर देता है। देन इसकी रेवोल्यूशन, ये स्पीड क्या होती है इसकी, 1 to 3 रेवोल्यूशन पर मिनट, 1 मिनट में ये 1 to 3 राउंड के बीच में लेता है, घूमती है ये 3 से 4। उसके बाद उसको अंदर से इतना हीट करके, क्रश करके बिल्कुल जो है पाउडर फॉर्म बनाता है उसको बिल्कुल हीट कर देता है, ताकि बिल्कुल टेम्परेचर जो है अगर कुछ भी मॉइस्चर है वो सारा रिमूव हो जाए इसमें से। और इसका टेम्परेचर जो होता है वो 950 to 1000 डिग्री सेल्सियस पे सेट किया जाता है फॉर क्रिंकलाइजेशन। जो दिस इज द पिक्चर ऑफ रोटरी किलन, की रोटरी किलन होती कैसी है। ट्यूब जो मैं ट्यूब की बात कर रहा था वो इस तरह से दिखती है, ट्यूब इस तरह से लंबी ट्यूब होती है, 3 to 3.5 meter इसका डायमीटर होता है। देन ग्रेट कूलर, उसके बाद जब कोई भी प्रोडक्ट अगर गर्म हो गया है तो उसको हम ठंडा करते हैं, राइट। तो सेम वे द ग्रेट कूलर, उसको बोला जाता है ग्रेट कूलर, कि जब हमने वो किलन के बाद जो मटेरियल किलन से बाहर आता है उसको हम ठंडा करने के लिए जो इंस्ट्रूमेंट यूज करते हैं दैट इज ग्रेट कूलर, उसको ठंडा बिल्कुल ठंडा किया जाता है। देन आफ्टर ठंडा करने के बाद जो है सारा प्रोसीजर कहाँ से होता है, कंट्रोल रूम। ये जस्ट लाइक ए पिक्चर जो आप देख रहे हो, ये सारा कंट्रोल रूम है, ऐसे पूरा कंट्रोल रूम से सारा चीजें ऑपरेट होती है प्लांट पे, जिसको हम बोलते हैं सेंट्रल कंट्रोल रूम CCR। यहाँ से सारी चीजें मेंटेनेंस की, कितना क्लिंकर है, कितना मटेरियल इसमें डालना है, कितना होपर में कितने केजी डालना है, कितनी पैकिंग का बैग रेडी करना है, वो सारा जो है कंट्रोल है वो कंट्रोल रूम से होता है। सीमेंट क्लिंकर्स, जो मैं बात कर रहा था कि चट्टान के बाद जो क्लिंकर्स बनते हैं इस शेप में, इतने छोटे छोटे कण जो है क्लिंकर के बन जाते हैं। देन इसको क्लिंकर को फिर क्रश किया जाता है, या क्या क्लिंकर साइलो, जहां हम क्लिंकर को स्टोर करते हैं, दैट इज मल्टी डिपार्टमेंट सीमेंट साइलो, मल्टी कंपाउंड, मतलब कि पार्टीशन है, आप चाहो तो मतलब कि अलग अलग पार्टीशन में मल्टीपल चीजें इसमें स्टोर कर सकते हैं, दैट इज सीमेंट पैकिंग प्लांट। सीमेंट पैकिंग प्लांट मतलब कि प्लांट पे सीमेंट पैकिंग कैसे होती है, पूरा प्रोसीजर जो है अपना वो है कि मैकेनिकली प्रोसीजर है सारा, मैनुअली कुछ नहीं है, सिर्फ ये बैग मैनुअली हम प्लेस कर रहे हैं, उसके बाद ऑटोमेटिकली जब इसका वेट 50 kg हो जाता है बैग का, तो ये अपने आप कन्वेयर बेल्ट पे इसको ड्रॉप कर देता है, और कन्वेयर बेल्ट के थ्रू ही सारे इस पे ISC मार्क सब कुछ फाइनल होके कन्वेयर बेल्ट के थ्रू ही ये ऐसे ट्रक नीचे कन्वेयर बेल्ट के थ्रू लगा होता है, और ये पैकिंग जो है ट्रक में होती जाती है बिल्कुल फ्रेश। ये नहीं है कि सीमेंट अगर प्लांट पे बनेगा तो उसको हम स्टोर करेंगे, अल्ट्राटेक सीमेंट कभी सीमेंट प्रोडक्ट को बना के स्टोर नहीं करती है प्लांट पे, हमारी प्लांट पे सीमेंट स्टोर करने की कोई वो नहीं है प्रोसीजर, या कोई अपने पास गोडाउन नहीं है प्लांट में कि हम स्टोर करके रखें, जब ऑर्डर आए तो बाहर निकाल लेंगे, दैट इज का। सो दैट्स व्हाई आवर कंपनी स्टैंड फॉर नंबर वन इन इंडिया। उसके बाद एडवांटेजेस ऑफ डेवलपमेंट इन सीमेंट टेक्नोलॉजी, सीमेंट टेक्नोलॉजी में डेवलपमेंट जैसे हो रही है उसके एडवांटेजेस, उसके फायदे क्या हैं। तो ऑब्वियसली कोई भी प्रोडक्ट है, कोई भी चीज़ है, अगर उसमें कुछ ना कुछ एडिशन होती है, कुछ ना कुछ उसमें एडिशन होती है, तो उसका बेनिफिट जो है वो होता ही होता है। और ये बेनिफिट जो है वो कैसे लेना है बेनिफिट इसका, इम्प्रूवमेंट इन बर्निंग प्रोसेस ऑफ रॉ मिक्स, कंट्रोल क्लोराइड्स, मैग्नीशियम स्ट्रेंथ डेवलपमेंट में इंक्रीज होगा, यूज ऑफ हाई ग्रेड इन कंस्ट्रक्शन, एक्यूरेसी इन वेट एंड इंप्रूव्ड पैकिंग सिस्टम इंक्रीज होगा। तो ये सब चीजें जो हैं ये इसकी बेनिफिट्स हैं। देन एडवांस लैब, उसके बाद प्रोसेस है कि हमने चीज तो बना दी, बट हमें क्या पता कि वो चीज अच्छी बनी है कि नहीं बनी है, उसमें जो हमने सोचा वैसी प्रॉपर्टीज आई है कि नहीं आई है, ठीक है। तो उसके लिए हर प्लांट पे एक लैब सेटअप होती है, जो लैब जो है हर एक चीज को चेक करके, चाहे वो रॉ मटेरियल आया है,
रॉ मटेरियल के टेस्ट करके कि ये रॉ मटेरियल यूजफुल है कि नहीं है। आफ्टर उसके बाद सीमेंट अगर तैयार हो गया तो सीमेंट की टेस्टिंग होती है कि क्या सीमेंट स्टैंड दे रहा है कि नहीं दे रहा है, वो सब चीजें जो है उसके लिए लैब सेटअप होती है। जब वो फाइनल हो जाता है देन उसके बाद जो है सीमेंट डिस्पैच होता है। उसके बाद सीमेंट केमिस्ट्री कि सीमेंट की केमिस्ट्री, सीमेंट में क्या क्या प्रोडक्ट्स जो हैं कितने कितने परसेंट यूज किए जाते हैं। टिपिकल एग्जांपल डिजाइन फॉर ओपीसी क्लिंकर इज गिवन कि ओपीसी क्लिंकर के लिए, क्लिंकर की अगर मैं बात करूं तो उसके लिए क्या क्या होगा, C4AF, C3A, C3S, C2S, मैग्नीशियम ऑक्साइड, फ्री लाइम, ये इतने इतने परसेंट जो है उसमें अवेलेबल होना चाहिए क्या। उसके बाद ये उसमें रिएक्शन जो है, रिएक्शन होती है जब हम ये चीज़ों की प्रोडक्ट करते हैं तो ये रिएक्शन होती है, देन ये जो है सीमेंट के ऑक्साइड्स बनते हैं। उसके बाद ये आ गया सीमेंट के ऑक्साइड हुई प्रोसेस, जो रिएक्शंस हो रही है ये ऑलमोस्ट आपने सबने देखी होंगी कि कितने परसेंट ऑक्साइड कितने परसेंट चाहिए, सिलिका ऑक्साइड कितना चाहिए 22.02%, अल्यूमिनियम कितना चाहिए 5.86, ये सारी चीजें जो है कितने कितने परसेंट के हिसाब से हमें अपने को चाहिए होती है। देन C3S का फंक्शन, ट्राइस कैल्शियम सिलिकेट कि ये इसका फंक्शन क्या होता है, ये हार्डन्स रैपिडली एंड लार्जली रिस्पॉन्सिबल फॉर इनिशियल सेकंड अर्ली स्टेज कि मतलब कि ये चीज जो है लार्जली रिस्पॉन्सिबल होता है इनिशियल सेटिंग के लिए और अर्ली स्ट्रेंथ गेन करने के लिए हम इस चीज को यूज करते हैं कि जल्दी स्ट्रेंथ जो है वो हमें इंक्रीज परसेंटेज ऑफ कंपाउंड, बिगर परसेंटेज ऑफ दिस कंपाउंड प्रोडक्ट्स, हायर हीट ऑफ हाइड्रेशन, हीट ऑफ हाइड्रेशन जो है हाई होगी बिगर परसेंटेज के हिसाब से। देन ए फंक्शन ऑफ अ डाई सिलिकेट C2S, डाई कैल्शियम सिलिकेट, इसका क्या फंक्शन है, हार्डन स्लोली, इट अफेक्ट्स ऑन स्ट्रेंथ, ये स्ट्रेंथ को इंक्रीज करने के लिए यूज किया जाता है C2S और लंबे समय के लिए। अब नेक्स्ट प्रोडक्ट था ट्राई कैल्शियम एल्युमिनिकेट C3A, ये किस चीज के लिए यूज किया जाता है कि स्ट्रेंथ की जो डेवलपमेंट है वो फर्स्ट फ्यू डेज में हमें मिले और रिटर्न्स हाई हीट ऑफ हाइड्रेशन एंड कंट्रीब्यूट टू फास्टर गेन इन स्ट्रेंथ कि हीट ऑफ हाइड्रेशन जो है उसमें कंट्रीब्यूट करेगा और फास्टर स्ट्रेंथ को गेन करने, इस चीज के लिए हम जो है ये C3A यूज करते हैं। देन C4AF, टेट्रा कैल्शियम अल्मिनोफेरेट C4AF, ये किस चीज के लिए यूज किया जाता है और इसकी क्या कंट्रीब्यूशन है सीमेंट में, इट कंट्रीब्यूट्स वेरी लिटिल स्ट्रेंथ ऑफ कंक्रीट इवन थ्रू इट हाइड्रेट्स वेरी रैपिडली, आल्सो रिस्पॉन्सिबल फॉर ग्रे कलर, जो सीमेंट का ग्रे कलर आता है उस चीज के लिए ये प्रोडक्ट यूज किया जाता है। रोल जिप्सम, जैसे मैंने बताया कि जिप्सम का क्या रोल है, बोथ केमिकल एंड फिजिकल मिनरल जो कंट्रोल द सेटिंग टाइम, इसका रोल क्या है कि जो सेटिंग टाइम कि सीमेंट को सेट होने का जो टाइम है उसको मेंटेन करने के लिए वी आर यूजिंग जिप्सम मटेरियल। एंड टाइप्स ऑफ सीमेंट कि सीमेंट जो है, सीमेंट तो हमने देखा कि सीमेंट तो रेडी हो गया बट इसकी टाइप्स क्या है और कहाँ यूज होता है और क्यों यूज होता है कि डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के सीमेंट क्यों यूज होते हैं। That is India production of sales image essential commodities acts and laws weighing measures. तो इसमें जो है सबसे पहली बात आ गई कि information over cement bag कि हम एक अगर cement bag खरीदते हैं या देखते हैं तो उसमें कौन कौन सी information का होना अनिवार्य है, which information is must on cement bag. First of all क्या है, BIS monogram कि BIS का monogram होना चाहिए, IS code number होना चाहिए कि किस IS code के through लाइसेंस नंबर होना चाहिए बनाने वाले का, टाइप ऑफ सीमेंट होना चाहिए कि कौन सा सीमेंट है, ग्रेड क्या है इस सीमेंट का, ब्रांड ऑफ सीमेंट क्या, कौन सी कंपनी का सीमेंट है, एड्रेस के मैन्युफैक्चर का क्या है, वीक नंबर किस हफ्ते का ये बना हुआ है और किस ये साल का सीमेंट बना हुआ है, क्या इसका MRP है और कितना इसमें वेट है, कितने वेट का वैग है, ये चीजें कुछ ऐसी हैं जो होनी बहुत जरूरी है। अब बात आ गई टाइप ऑफ सीमेंट, ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट जिसको हम ओपीसी सीमेंट कहते हैं, ओपीसी सीमेंट 33 ग्रेड को बनाने के लिए कौन सा कोड रेफर किया जाता है, IS 269189 और 43, इसमें ओपीसी में चार तरह के ग्रेड्स होते हैं 33, 43, 53 and 53S और ये इन सब चीजों को डिफ्रेंशिएट कैसे किया जाता है कि इन सब चीजों को बनाने के लिए चारों प्रोडक्ट को डिफरेंट डिफरेंट कोड यूज किया जाता है
इसमें कितनी है, अब 33 और 43 इस चीज का मतलब क्या है कि ये 33 ग्रेड का सीमेंट जो है ये 33 न्यूटन पर एमएम स्क्वायर की स्ट्रेंथ जो है प्रोवाइड करेगा, 43 ग्रेड का सीमेंट 43 न्यूटन पर एमएम स्क्वायर की स्ट्रेंथ प्रोवाइड करेगा, 53 इन द सेम वे 53 वाला जो है वो 53 की, इसलिए ये स्ट्रेंथ के बेस पे जो है वो डिफरेंशिएट किए गए हैं। देन उसके बाद जो मोस्ट कॉमनली यूज होने वाला सीमेंट इन इंडिया दैट इज पीपीसी सीमेंट, पोर्टलैंड पोजोलाना सीमेंट, दैट इज फ्लाई एश बेस्ड जो है सीमेंट। और इसमें कौन सा कोड रेफर किया जाता है, यस 1489 पार्ट 1 1991, ठीक है। और ये जो है एक फ्लाई एश बेस्ड है, एक कैल्शियम क्ले बेस्ड है, राइट। देन उसके बाद थर्ड नंबर पे है पोर्टलैंड स्लैग सीमेंट, सल्फेट रेजिस्टिंग सीमेंट, वाइट सीमेंट, मेसनरी सीमेंट, रैपिड हार्डनिंग। जैसे तुम्हें नाम से पता लग रहा है कि जो पोर्टलैंड स्लैग सीमेंट है सल्फेट रेजिस्टिंग सीमेंट है, इसमें सल्फेट रेजिस्टिंग का जो है वो प्रॉपर्टीज है, वाइट सीमेंट में जो वाइट सीमेंट होगा, मेसनरी सीमेंट रैपिड हार्डनिंग मतलब जल्दी हार्ड होने वाला, लो हीट, दैट इज कॉल्ड द सीमेंट टाइप्स ऑफ सीमेंट। मोस्ट कॉमनली सीमेंट यूज्ड इन द मार्केट एंड इन इंडिया इज पीपीसी सीमेंट एंड ओपीसी सीमेंट, दैट इज टू टाइप ऑफ सीमेंट जो है मोस्टली यूज होते हैं इंडिया में, ये दो सीमेंट है यहाँ पे यूज होते हैं नॉर्मली कंस्ट्रक्शन के लिए। देन फैक्टर्स अफेक्टिंग चॉइस ऑफ सीमेंट, अब कौन कौन से फैक्टर्स जो है वो सीमेंट की चॉइस को इफेक्ट करते हैं, सबसे पहले कि हमारा स्ट्रक्चर है क्या, रेजिडेंशियल है कि कमर्शियल है, किस पर्पज के लिए हम बना रहे हैं क्या नहीं, वो सब चीजों को देखा जाता है। देन सेकेंड कि ग्राउंड की कंडीशन जहाँ हम बना रहे हैं वहाँ की सॉइल कैसी है, वहाँ का वाटर कैसा है, वाटर की प्रॉपर्टीज क्या है, और वहाँ पे वाटर टेबल कितना है, ग्राउंड का जो वाटर टेबल है वो कहाँ है कितना है, वो सब चीज़ देखी जाती है। देन उसके बाद इन्वायरमेंट एंड एक्सपोजर कंडीशन कि वहाँ का इन्वायरमेंट कैसे है, ठीक है। स्पीड एंड मेथड ऑफ कंस्ट्रक्शन कि हम कौन से मेथड से कंस्ट्रक्शन करना चाह रहे हैं, प्रीकास्ट कंस्ट्रक्शन है, प्रीस्ट्रेस कंपोनेंट है कि जहाँ हम क्या बोलते हैं खुद से वो कर रहे हैं। देन उसके बाद ड्यूरेबिलिटी रिक्वायरमेंट्स कि ड्यूरेबिलिटी, अब कोई भी स्ट्रक्चर है तो नेचुरली वो ड्यूरेबल चाहिए कि उसकी लाइफ हो, तो उसके लिए हम क्या है कि कुछ अब चीजें देखी जाती है, क्रोजन क्रैक्स डिटोरेशन, ये सारे फैक्टर्स जो है सीमेंट की चॉइस करने के लिए बेनिफिट है। देन आ गया फिजिकल क्वालिटी पैरामीटर्स, फाइनेस ऑफ सीमेंट, फिजिकल मतलब कि हम जो टेस्टिंग करते हैं सीमेंट की तो वो कौन कौन से टेस्ट हैं, आप में पढ़े भी होंगे फाइनेस ऑफ सीमेंट कि सीमेंट की फाइनेस चेक करने के लिए कि वो कितना पतला है सीमेंट, कितना स्मूथ है और कितना है, उस चीज को जो हमें फाइनेस ऑफ सीमेंट का टेस्ट जो है वो करते हैं और कितना उसमें फाइनेस है, तो दैट इज कॉल्ड फाइनेस सीमेंट। और ये कैसे किया जाता है, मेन चीज ये है कि ये एयर परमेबिलिटी मेथड से किया जाता है, जहाँ इनकी सीव जो सीव होती है, सीव एनालिसिस जिसे बोलते हैं, सीव जो है 90 माइक्रोन सीव से पास करके फिर हम देखा जाता है कि रेजिड्यू जो बचता है वो नॉट बी ग्रेटर देन 5%, 5% से जो रेजिड्यू बचेगा, छननी होती है सीव जो, किसको बोलते हैं छननी जो होती है उससे छानते हैं सीमेंट को, और उसमें जो वापिस बचना है बचता है वो 5% से जो है ग्रेटर नहीं होना चाहिए, इससे कम होना चाहिए, देन हम कह सकते हैं कि वो फाइनेंस जो है टेस्ट जो है पास हो। देन उसके बाद आ गया साउंडनेस ऑफ सीमेंट कि साउंडनेस कैसे है कि सीमेंट जब हम बना रहे हैं, जब उसको पेस्ट बनाते हैं, देन वो कितना हार्ड हो रहा है और कितना उसमें जो है जो है साउंडनेस में कितनी हार्ड हो रही है, और ये मेजर कैसे करते हैं, इसके लिए कौन से मेथड्स हैं, ली चैटलियर मेथड एंड ऑटोक्लेव टेस्ट, ये दो तरह से मेथड हैं, इन दोनों मेथड से आप जो है साउंडनेस ऑफ सीमेंट जो है वो चेक कर सकते हो। देन आ गया नेक्स्ट सेकंड सेटिंग टाइम ऑफ सीमेंट, सेटिंग दो तरह से होती है, एक इनिशियल सेटिंग टाइम, एक फाइनल सेटिंग कि सीमेंट सेट होने का स्टार्ट टाइम एंड सीमेंट फाइनल सेट होने का टाइम। तो इनिशियल सेटिंग टाइम जो होता है वो 30 मिनट्स होता है कि 30 मिनट्स के बाद सीमेंट जो है सेट होने लग पड़ता है, आफ्टर कंक्रीट कहीं पे भी अगर हम पोर कर रहे हैं या कुछ है तो 30 मिनट्स के बाद वो है सीमेंट जो है सेट होना शुरू हो जाता है। तो ऐसे ही फाइनल सेटिंग है, फाइनल सेटिंग क्या है कि मैक्सिमम जो है सेट होने के लिए सीमेंट 600 मिनट्स, ऑलमोस्ट 10 आवर्स, 10 घंटे, 10 घंटे में सीमेंट जो है फुली सेट होना शुरू हो जाता है। उसके बाद कंप्रेसिव स्ट्रेंथ ऑफ कंक्रीट,
कंप्रेसिव स्ट्रेंथ हम कैसे मेजर करते हैं? हमारे पास यूटीएम होता है, यूनिवर्सल टेस्टिंग मशीन, जहाँ हमारे पास कंप्रेसिव टेस्टिंग मशीन होती है, उसमें हम कैसे करते हैं? क्यूब होते हैं हमारे पास, क्यूब जो है 150 mm के क्यूब होते हैं, 150 mm x 150 mm, वो क्यूब को हम तीन लेयर में जो है फिल करते हैं, तीन लेयर में फिल करके कंक्रीट से क्यूब कास्टिंग करके, देन उसके बाद उसको उस मशीन में क्रश किया जाता है। क्रश ड्यूरिंग क्रशिंग, कि जब हम क्रश करते हैं तो वो जितनी स्ट्रेंथ वो क्रश करने में लगती है, जब जितनी स्ट्रेंथ वो प्रोवाइड करता है, तो वो ऑपरेटर को जो है इंस्ट्रूमेंट हमें बता देता है कि इतनी स्ट्रेंथ पे ये क्रश हुआ है, देन हमें वो पता लगता है वो किस ग्रेड का सीमेंट है और कितनी स्ट्रेंथ दे रहा है, क्या जो हमारी रिक्वायरमेंट्स है उनको फुलफिल कर रहा है कि नहीं कर रहा है। अगर नहीं कर रहा है तो इट मीन वो कंक्रीट फेल है, अगर कर रहा है तो इट मीन वो कंक्रीट पास है। स्ट्रक्चर्स जो क्या बोलते हैं सीमेंट के बाद, मतलब जब इन्वेंशन हुई है तो सीमेंट के थ्रू कितने कितने कंस्ट्रक्शन कैसे सीमेंट के थ्रू बने हुए हैं, डिजाइन लाइफ की, डिजाइन लाइफ जो जब ये स्ट्रक्चर बनाया था, ठीक है, कनाडा में ब्रिज है ये, जब बनाया था तो 100 साल की इसकी डिजाइन लाइफ दी गई थी कि 100 साल तक इसको कुछ नहीं होगा, और इसकी लेंथ थी 12.9 किलोमीटर फ्रॉम क्लियरेंस अबव सी, सी से ऊपर 49 मीटर। अचीव स्ट्रेंथ जो है, स्ट्रेंथ कितनी अचीव की थी उस समय, 55 to 85 मेगापास्कल। डिजाइन स्ट्रेंथ जो थी कि जब ये स्ट्रक्चर डिजाइन किया था तो डिजाइन स्ट्रेंथ कितनी बोली गई थी कि स्ट्रक्चर की 50 से 56 हमने जब अचीव की तो वो कितनी की उस समय, 55 to 85। ये नेक्स्ट बुर्ज खलीफा, ठीक है, बुर्ज खलीफा की हाइट सब जानते हैं कि 28 मीटर है और ये बिल्डिंग जो है 95 किलोमीटर है, बिल्डिंग कैन बी सीन फ्रॉम 95 किलोमीटर, मतलब 95 किलोमीटर से ये बिल्डिंग दिखती है, 200 स्टोरीज है इसमें, ठीक है। ये सब चीजें जो है, ये कुछ ऐसे स्ट्रक्चर्स हैं, ऐसे स्ट्रक्चर्स हैं जो क्या बोलते हैं हमें एग्जाम्पल्स सेट की हुई है। ये आ गया पेट्रोनस टावर, कुआलालंपुर मलेशिया में है ये, और डिजाइन इस साल के लिए किया गया कि 120 ईयर्स के लिए इसको कुछ नहीं होगा, 452 मीटर, ऑलमोस्ट आधा किलोमीटर 500 मीटर हुआ, तो लगभग अप्रोक्स आधा किलोमीटर बिल्डिंग जो है ऊंची है। देन वाटर टू बी यूज्ड इन कंक्रीट कंस्ट्रक्शन, कि वो जो हम पानी यूज करते हैं, हम क्या है वो पानी हमारा वो होना चाहिए, उसमें क्या क्वालिटीज होनी चाहिए और कैसा पानी हमें यूज करना चाहिए, जो पोर्टेबल पानी हो। पोर्टेबल मीन्स कि जो हम पी सके वही पानी हमें कंस्ट्रक्शन में यूज करना चाहिए, ये नहीं कि कोई मिक्स वाला पानी है या कुछ उसमें मिक्सिंग हुई है, डस्ट है, डस्ट कुछ है, तो कोई भी पानी हम कंस्ट्रक्शन में यूज करें इट विल हार्मफुल, तो वो चीज हमें नहीं करनी चाहिए। हमें मैक्सिमम ये है कि जो पानी पोर्टेबल है वही पानी यूज करना चाहिए। वाटर फिट फॉर मिक्सिंग इट, फिट फॉर क्यूरिंग टू, कि अगर पानी सही होगा मिक्सिंग के लिए भी सही होगा, क्यूरिंग के लिए भी वो सही होगा जब हम उसकी क्यूरिंग करेंगे। देन कंप्रेसिव स्ट्रेंथ ऑफ कंक्रीट, जैसे मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि कंप्रेसिव स्ट्रेंथ जो है कि क्यों करते हैं हम उसकी स्ट्रेंथ को नोट करने के लिए, और कौन से पैरामीटर्स हैं, कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जो हमने नोट करने, वाटर सीमेंट रेशो की, पानी और सीमेंट की रेशो जो है वो प्रॉपर होनी चाहिए, सीमेंट की और एग्रीगेट की प्रॉपर्टीज जो है वो मैच होनी, मतलब कि जो हमारी रिक्वायरमेंट्स है उसको फुलफिल होना चाहिए, जिस तरह से हम ग्रेड ऑफ कंक्रीट बनाना चाहते हैं, डिग्री ऑफ कॉम्पैक्शन, टेम्परेचर एंड पीरियड ऑफ क्यूरिंग, एज ऑफ कंक्रीट, ये सब चीजों को नोट में नोट करते हुए ही हम क्या बोलते हैं कंप्रेसिव स्ट्रेंथ जो है वो आइडेंटिफाई कर सकते हैं। सबसे बड़ी बात है कॉमन मिस्टेक्स, कि हम ड्यूरिंग कंस्ट्रक्शन हम कौन कौन सी कॉमन मिस्टेक जो है वो हम करते हैं जो कॉमनली होती हैं। सबसे पहली बात आ गई कि हम पानी बहुत ज्यादा यूज कर लेते हैं, हम उसकी केयरलेसली पानी ऐड कर लेते हैं ताकि हमारा मिक्सिंग अच्छा हो जाए, बट वो गलत चीज है। इनकम्प्लीट मिक्सिंग, मिक्सिंग जो है कम्प्लीट नहीं हुई है, इनकम्प्लीट है, हम फिर भी यूज कर रहे हैं। इम्प्रॉपर ग्रेडिंग, कि कंक्रीट की ग्रेडिंग जो हमें डिजाइन में दिया गया हम वो प्रॉपरली यूज नहीं कर रहे हैं। प्लेसिंग ऑफ कंक्रीट, कि हम जो प्लेसिंग है वो अपनी सही नहीं है, ठीक है। ये सब चीजें कुछ हैं कि डर्टी एग्रीगेट यूज कर रहे हैं, जब वाटर हम पोर्टेबल नहीं यूज कर रहे हैं, ये सब चीजें जो है कॉमन मिस्टेक्स हैं जो हम इग्नोर कर देते हैं मोस्टली, इन चीजों से कुछ नहीं होगा, बट ये चीजें जो है लॉन्ग टाइम इफेक्ट
बिल्डिंग में ड्यूरेबिलिटी में देती है। नेक्स्ट कि अगर कोई भी आपके क्वेरी है तो आप वो पूछ सकते हो। नाउ प्रेजेंटेशन इज ओवर। अगर आपको अच्छी लगी है तो या कोई चीज आपको समझ नहीं लगी इसमें तो वी कैन so much for listening carefully and giving some precious times, and I thankful to our whole golden group of colleagues who gave me a chance to present a presentation on cement manufacturing. I am very thankful to all of you. Over to you, sir. So thank you so much, sir, for your session. Very informative. So I hope all the students would like the session. So this session is very informative, especially for our civil engineering students. Right. So thank you so much, sir, to sharing your valuable words with us. So students, if you have any query, then you can mute your mics and ask the sir. And you can also send your queries in the chat box. If you have any question, you can ask. So students, a feedback form is available in the chat box. I would like to request all the students to fill the feedback form. So again, I repeat, the feedback form is available in the chat box. So please fill the feedback form. Sir, there is one question from Abrar. What is the difference between wet cement and dry cement? Nitesh sir, there is a query by Abrar. What is the difference between wet cement and dry cement? Right, right. First of all, मैं आपको ये चीज क्लियर कर दूँ Abrar. कि जो सीमेंट होता है वो ड्राई सीमेंट एंड वेट सीमेंट नहीं होता है। सीमेंट नहीं होता, ये प्रोसेस है फॉर मैन्युफैक्चरिंग ऑफ सीमेंट, ड्राई प्रोसेस एंड वेट प्रोसेस। अब वेट प्रोसेस क्या है कि जब भी हम कोई भी चट्टान को, ठीक है, क्रश करने के लिए लेके आते हैं तो उसमें मॉइस्चर कंटेंट होता ही है। कोई भी प्रोडक्ट अगर डायरेक्टली एक्सपोज है एयर से तो उसमें मॉइस्चर कंटेंट होता ही है, तो उस समय वो वेट प्रोसेस जो है कहा जाता है। जब उसको हम थ्रू टेम्परेचर, थ्रू जो है किलन, जब हम उसको ड्राई करते हैं, ड्राई करने के बाद उसमें जब मॉइस्चर कंटेंट खत्म होता है, दैट प्रोसेस इज ड्राई प्रोसेस एंड दैट प्रोसेस इज वेट प्रोसेस ड्यूरिंग, अगर उसमें मॉइस्चर कंटेंट है। तो सीमेंट जो है वो सीमेंट कभी ड्राई एंड वेट नहीं होता है। वो ड्राई और वेट का ऐसा कोई प्रोसेस नहीं है कि सीमेंट, दो तरह के सीमेंट होता है, सीमेंट की टाइप्स होती है कि पीपीसी सीमेंट, ओपीसी सीमेंट, उनको हम डिफरेंशिएट कर सकते हैं कि व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन पीपीसी एंड सीमेंट एंड ओपीसी सीमेंट एंड वेयर वी कैन यूज पीपीसी एंड वेयर वी कैन यूज ओपीसी सीमेंट, वो चीज हम डिफरेंशिएट कर सकते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल पीपीसी सीमेंट जो है हम हर एक ऐसी कंस्ट्रक्शन में यूज कर सकते हैं, कोई ऐसी कंस्ट्रक्शन नहीं है जहां नहीं यूज कर सकते। बट जो ओपीसी सीमेंट है वो हम क्यों यूज करते हैं और कहां यूज करते हैं, जहां हमें अर्ली स्ट्रेंथ चाहिए, जहां हमें जल्दी कंस्ट्रक्शन जो है 10 फ्लोर बिल्डिंग बनानी है और हमारे पास टाइम सिर्फ 6 मंथ है और हम टाइम ज्यादा नहीं ले सकते, तो देन हमें वहां पे हर चीज की जो है जल्दी स्ट्रेंथ चाहिए कि जल्दी वॉल्स अगर रेडी कर रहे हैं तो हमें स्लैब कास्ट करनी है तो हमें वॉल्स में जल्दी स्ट्रेंथ होनी चाहिए ताकि लोड ले सके। अगर स्लैब कास्टिंग की हुई है तो हमें जल्दी डी शटरिंग करनी है इसकी ताकि हम वो डी शटरिंग का सेट ऊपर लेके जा सके, तो वो चीज के लिए हम ओपीसी प्रेफर करते हैं। बट 90% ऑफ कंस्ट्रक्शन जहाँ होती है वहां क्या बोलते हैं, यही यूज होता है पीपीसी सीमेंट। आई होप कि अबरार, एनी डाउट और अगर आपको कोई और डाउट है तो आप प्लीज। थैंक यू सो मच फॉर द आंसर सर। एनी अदर क्वेरीज?
Any other queries? Okay, thank you, sir. Thank you so much for the session, sir. So I hope everybody filled the feedback form. Welcome, ma'am. So feedback link is available in the chat box. Okay, thank you so much for such a precious time कि आपने ये time दिया और presentation सुना. I hope कि next भी हम बहुत जल्दी मिलेंगे और next आपका जो topic होगा we will discuss on it. Thank you so much. Thank you to all the staff and thank you especially Sergeant sir who gave me a chance to present a presentation and thank you whole golden group. Thank you all. We are now ending the session. Thank you so much.